तो यह है हमारा पास लाट में वॉशिंग मशीन, बेहतरीन वॉशिंग मशीन है। ये देखो, ये इस तरह बंद भी कर सकते हो। ये देखो ऑन हो गया, ये देखो ऑन हो गया। ये देखो इस तरह होल्ड भी कर सकते हो, बंद भी कर सकते हो। ये देखो बड़ा भी हो सकते और छोटा भी कर सकते हो। जगह छोटे है तो उसके लिए छोटा भी कर सकते हो। ये देखो बेहतरीन वॉशिंग मशीन है। ये देखो अभी आने, इतना स्पीड ज़्यादा है इसका। और इसके बाद ये देखो बेहतरीन चीज़ है, देखो खुशबू के लिए डिज़ाइन भी बदल कर करते, लेट डिज़ाइन जो है ना वो भी बदल करते। और ये देखो खुशबू डालो इसमें, ये जो है ना इस तरह, ये देखो खुशबू भी करेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या चीज़ भी चाहिए हमारे साथ मिलते हैं।